हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए, 114 सीट्स माइग्रेंट कोटा क्लियर फॉर जम्मू एंड कश्मीर असेंबली। द लोकसभा ऑन वेंसडे पास जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट बिल 2023, ठीक है, एंड द जम्मू एंड कश्मीर रिजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2023। द फॉर्मर सीकिंग टू रिजर्व सीट्स फॉर कश्मीरी माइग्रेंट्स, पीपल डिस्प्लेस्ड फ्रॉम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके एंड शेड्यूल्ड ट्राइब्स इन द येट टू बी कॉन्स्टिट्यूटेड 114 सीट्स जम्मू एंड कश्मीर असेंबली। रिस्पॉन्डिंग टू द स्टेटमेंट मेड बाई अपोजिशन मेंबर दैट एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इन जम्मू एंड कश्मीर कुड नॉट पुट द एंड टू टेररिज्म, यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह सेड ही हैड नेवर मेड सच अ क्लेम। ही सेड जीरो टेरर प्लान फॉर्मुलेटेड 3 ईयर अगो विल बी 100% इम्प्लीमेंटेड बाई 2026 इन जम्मू एंड कश्मीर। He said the reservation of seats in Kashmiri migrants who were displaced from their own homes in the 1990s will ensure that the voice of community is heard loud and clear in the Jammu and Kashmir Assembly, and if such crisis arises in future, they are able to stop it. The reorganization bill increases the total number of seats in Jammu and Kashmir Assembly from 104 to 114, with the reservation of 9 seats for scheduled tribes for the first time. It also empowers the Lieutenant Governor to nominate 3 members in the assembly, 2 from Kashmiri migrant community, including one woman, and 3 members being a representative of people from POK who took refuge in India following the wars with Pakistan in 1947, 1965, and 1971. The Jammu and Kashmir Reorganization Bill seeks to replace the term weak and unprivileged class, social caste, in the Jammu and Kashmir Reservation Act 2004 to other backward classes. So, unprivileged classes, other backward classes, unprivileged classes ko other backward classes banaya ja raha hai, as declared by the Union Territory. In 2004, acts pertain to reservation in appointment and admission in professional institution of the member of the scheduled caste, scheduled tribe and other socially, educationally backward class. Mr. Shah said in opposition contention that the law cannot be amended as the principal act passed on August 5, 2019 is under challenge in the Supreme Court does not hold ground as apex court never stayed the implementation of the act. He said there is status quo. Mr. Shah said the former Prime Minister Jawaharlal Nehru made a historical blunder by taking a Kashmir issue to the United Nations and agreeing to ceasefire when the army was winning the war. कांग्रेस मेंबर वॉक्ड आउट ऑफ द हाउस एज मिस्टर शाह ब्लेम इंडियाज फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर। एक सेकंड यार, तुम क्या इंडियाज फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, अगर सब कुछ सब लोग सही नहीं कर सकते, अगर उनकी कोई गलती है उनको ठीक कर रहे हैं तो मानो ना यार। अब उस गलती को लेकर हम आज भी थोड़ी रह सकते हैं, गलतियाँ सबसे होती है। हो सकता है ये बहुत सीधे आदमी थे, इनको नहीं लगता था कि हमारे जैसे सब लोग हैं, इनको नहीं पता था कि भाई ऐसा लोग गलत करेंगे। हो गया गलत, अब इनकी क्या गलती है इसमें। Mr. Shah said, if Nehru had taken a right steps, a large chunk of territory would not have been ceded. The POK would have been part of India. ठीक है, इनकी बात सही है क्योंकि इनका माइंडसेट अलग है। उस समय सिचुएशन इंडिया का अलग था, आज इंडिया का सिचुएशन अलग है। उस समय ग्लोबल इंडिया को ग्लोबली लोग अलग तरीके से जानते होंगे, आज अलग तरीके से जानते हैं। अपने अपने जगह सब लोग सही है, ठीक है। आफ्टर देयर वॉकआउट बीजू जनता दल बीजेडी लीडर जस्ट अ सेकंड बीजेडी लीडर mock the Congress member saying the Home Minister should also talk about the Himalayan blunder, a reference to Nehru's action leading up to a war with China in 1962. Mr. Shah was replying to a debate on the two bills passed by the Lok Sabha on Wednesday. Mr. Shah was responding to Congress member Adhir Ranjan Chaudhary's statement that terror attacks have dipped in Kashmir Valley. Such incidents have increased across Pir Panjal in Jammu region, which have resulted in killing of 23 security forces personnel between April and November 2023 alone. Mr. Shah said there are connecting terrorism with Article 370. Nobody said that after Article 370 is gone, terrorism will stop in Kashmir. I had said that after 370 is scrapped, there is going to be a sharp drop in spread of separatist ideology. ये ज़्यादा political news ही है, इसमें हमारे लिए जानने का क्या है, मैं आपको बता रहा हूँ। 114 सीट्स माइग्रेंट कोटा जम्मू कश्मीर असेंबली में रखा गया, बस ये जो है ना यही जानना है, ठीक है। 114 सीट्स माइग्रेंट कोटा,
क्या हमने पीओके को छोड़ दिया? नहीं, पीओके के लिए भी सीट्स अलाउड की है। ठीक है, थर्ड, आप नेहरू जी की बात को आप देखिए, दो इनको बोला जा रहा है यहाँ पे, कश्मीर ब्लंडर और हिमालयन ब्लंडर। मैं बोलता हूँ दोनों कुछ गलत नहीं है, उस समय के सिचुएशन के हिसाब से जैसे इन्होंने इंडिपेंडेंस पाई थी, इनके पिताजी थे गांधी जी, थे मोतीलाल नेहरू जी थे, तो उस हिसाब से इनको लगा मेरा ये स्टेप सही है, इनको ये लगा ये स्टेप ही सही है मेरा। पर अगर गलत हो गया तो हो गया, अब उसके लिए इनको, इन्होंने बहुत कुछ ऐसा भी किया है जो हम शायद अप्रिशिएट कम करते हैं। मैं बोल रहा हूँ अमित शाह की बात बिल्कुल सही है, नेहरू अपने जगह भी सही था। इस बीच में मत पड़ो, बीजेपी कांग्रेस मत खेलो, इशू को जानो, अपना पॉइंट ऑफ व्यू लो बिल्कुल बैलेंस करके और एग्ज़ाम देकर आओ, इतना ही करना है हमें। बिल देख लो, ये ऑर्गेनाइजेशन बिल है, ये रिजर्वेशन बिल है, दोनों का अमेंडमेंट चल रहा है, आर्टिकल 370 पता होना चाहिए। ये साफ बोल रहे हैं कि हमने ऐसा बोला ही नहीं था कि ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल टेररिज्म ख़त्म होने की बात नहीं हुई थी। यहाँ पे सीट 107 से 114 बढ़े गए हैं, यहाँ पे नॉमिनेट करने के लिए गवर्नर के पास रखा गया है, नॉमिनेट करने के लिए 3 मेंबर्स ऑफ असेंबली, 2 कश्मीर माइग्रेंट से, 1 वुमेन, और उसके बाद से पीओके जो मैं जो रिफ्यूज लिए उनको भी। इतना ही जानना था इस आर्टिकल में। थैंक यू गाइस, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स।